नमस्कार दोस्तों। आज अपने वीडियो में हम लोग बात करने चल रहे हैं जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है ट्रैक्टर स्पार्क इमल्सन साइन। ट्रैक्टर स्पार्क इमल्सन साइन जो है ये आप हमारे पीछे ये डब्बा देख रहे होंगे। ये मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ। ये 10 लीटर का डब्बा है। ये इसमें आपको अपने दीवार पे एकदम स्मूथ फिनिश मिल जाता है। और इसका जो फीचर्स है इसमें आपको सुपीरियर हेडिंग भी है। आप मिल जाएगा आपको, मतलब आपको इसको 2 कोट लगाना है अपने वॉल्स पे। और इसमें साथ में आपको इसमें 2 साल का वारंटी भी आपको मिलता है। आप देख रहे होंगे यहाँ पे, तो इसमें आपको 2 साल का वारंटी भी मिलता है। और इसको जो वारंटी में क्या कवर होता है कि जैसे आपको इसमें शेड का रिटेंशन होता है इसमें, और कलर का रिटेंशन होता है, और जो शेड या कलर जो भी है आपका वो उसका और फिल्म इंटीग्रिटी पे आपको, मतलब आपका पेंट का जो परत है उस पर आपको 2 साल का वारंटी मिलता है। आपको ये काफ़ी कम बजट में काफ़ी अच्छा पेंट है ये। और लगभग ये आपको 170 180 इसका MRP ऐसे पड़ता है पर लीटर। और इसको आप अपने दीवार पे कम दाम में आपको ये साइन फिनिश अगर आपको चाहिए अपने दीवार पे, तो ये आपको ट्रैक्टर स्पार्क इमल्सन को आप प्रेफर कर सकते हैं और इसको आप लगा सकते हैं अपने दीवार के ऊपर। तो ये है उसका डब्बा, मैं आपको दिखाता हूँ। और इसको जो है इसमें आपको जो अराउंड लगभग 1800 से 2000 के आसपास आपको कलर टिंट होके आपको इजीली अवेलेबल हो जाते हैं, मिल जाते हैं। और इसको पर लीटर में आपको लगभग 400 से 450 ml पानी मिलाना है। और उसको फिर आपको अपने दीवार को तैयार करके पुट्टी प्राइमर वगैरह अप्लाई करके, उसके बाद आपको इसका जो ये कलर है इसको आपको 2 कोट लगाना अपने वॉल्स पे। तो आज के शॉर्ट्स में इतना ही रखते हैं फ्रेंड्स, और मिलते हैं नेक्स्ट शॉर्ट्स में। और हमारे वीडियोज़ अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।